बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ साजिदा परवीन। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जो आपके लिए टोटका मैंने तैयार किया है वो है सारा साल गला ख़राब रहना, नज़ला, ज़ुकाम या टांसिस का मसला। घर की दो चीज़ों से मैं जो आज आपको टोटका बताऊंगी बहुत ही आसान टोटका है। ये टोटका इतना मुफीद है कि मैं ये टोटका अपने बेटे के लिए तैयार कर रही हूँ तो साथ आपको भी शेयर करने लगी हूँ। ये टोटका बहुत ही मुफीद है और टोटका आपको सिर्फ 7 दिन इस्तेमाल करना है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो चलते हैं अपने टोटके की तरफ। ये दो चीज़ें क्या हैं? ये आपने एक प्याज ले लेना है और इसका आपने छिलका उतार लेना है और ये आधा प्याज का आपने पेस्ट बना लेना है। पेस्ट मैंने बना लिया है आधे प्याज का और इसके अंदर मैं ये जो चीज़ डालने लगी हूँ वो है 2 बड़े चम्मच मैं शहद के डालूँगी और इसको मैं मिक्स कर लूँगी। ये आपने किस तरह खाना है? ये आपने सुबह नाश्ते के बाद लेना है। इसको 1 घंटे के बाद, अगर आपको ये 1 घंटे के बाद याद नहीं रहा तो आपने इसको 1.5 या 2 घंटे बाद तक भी आप इसको खा सकते हैं। अगर फिर भी आपको ये सुबह के टाइम याद नहीं रहा तो आपने रात के खाने के बाद आपने इसको घंटा 1.5 या 2 घंटे के बाद आप इसको ले सकते हैं। और ये टोटका आपने सिर्फ दिन में 1 दफ़ा ही लेना है और ये बहुत ही जायकेदार टोटका है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। इसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं। ये प्याज के फ़ायदे भी हैं और ये जो शहद मैंने डाला है इसके भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। और ये जो खुराक मैंने बनाई है आधा प्याज का पेस्ट और 2 चम्मच शहद के, ये सिर्फ 1 दिन की खुराक है। आपने दिन में सिर्फ 1 दफ़ा ही लेना है। इस टोटके का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है बल्कि इसके और भी फ़ायदे हैं जो कि मैं आपको बताने लगी हूँ। शहद को आप सब मालूम है कि ये शहद तो ताकतवर होता है और खून भी पैदा होता है। इसके अलावा कच्चा प्याज पानी की कमी को पूरा करता है और किडनी को साफ़ रखता है। बाकी इन बीमारियों के अलावा नॉर्मल इंसान भी जो कि सेहतमंद है वो भी इस टोटके को इस्तेमाल कर सकता है। क्योंकि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। शफा अल्लाह ताला ज़रूर आपको देगा। अब मुझे इजाज़त दें। मेरा और आपका अल्लाह निगहबान। बाकी इन बीमारियों के अलावा नॉर्मल इंसान भी जो कि सेहतमंद है वो भी इस टोटके को इस्तेमाल कर सकता है। क्योंकि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। शफा अल्लाह ताला ज़रूर आपको देगा। अब मुझे इजाज़त दें। मेरा और आपका अल्लाह निगहबान।